16 नवजात बच्चों की मौत होना, ये अपने आप में मैसेज हो रहा है कि ये सरकार कुंभकर्णी नींद में सोई है। जो बयान आया था आदरणीय स्वास्थ्य मंत्री जी का, उसमें कहा गया कि वो तत्व इस दवा में है ही नहीं जिससे बच्चों की मौत होती है, उसकी जांच करेंगे। तमिलनाडु ने ऑलरेडी जांच कर ली थी। ये 16 बच्चों की मौत किसी भी भयावह स्थिति को नहीं दर्शाती, सरकार की सरकारी हत्याओं के चेहरे को बताती है।